ये देखो बच्चों, एक्सकावेटर। एक्सकावेटर को हम हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। ये देखो बच्चों, बुलडोजर। बुलडोजर को हम हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये देखो बच्चों, डंप ट्रक। डंप ट्रक को हम हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये देखो बच्चों, क्रेन। क्रेन को हम हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये देखो बच्चों, सीमेंट मिक्सर। सीमेंट मिक्सर को हम हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। ये देखो बच्चों, रोड रोलर। रोड रोलर को हम हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। ये देखो बच्चों, बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हम हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। ये देखो बच्चों, ग्रेडर। ग्रेडर को हम हिंदी में ग्रेडर कहते हैं। ये देखो बच्चों, पेवर। पेवर को हम हिंदी में सड़क बिछाने वाली मशीन कहते हैं। ये देखो बच्चों, स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को हम हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। ये देखो बच्चों, टावर क्रेन। टावर क्रेन को हम हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। ये देखो बच्चों, फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हम हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। ये देखो बच्चों, ट्रेंच डिगर। ट्रेंच डिगर को हम हिंदी में खाई खोदने वाली मशीन कहते हैं। ये देखो बच्चों, एस्फेल्ट मिक्सर। एस्फेल्ट मिक्सर को हम हिंदी में डाबर मिक्सर मशीन कहती है। ये देखो बच्चों, पाइल ड्राइवर। पाइल ड्राइवर को हम हिंदी में पाइल ड्राइवर मशीन कहते हैं। ये देखो बच्चों, कंक्रीट पंप ट्रक। कंक्रीट पंप ट्रक को हम हिंदी में कंक्रीट पंप ट्रक कहते हैं। ये देखो बच्चों, ड्रिलिंग मशीन। ड्रिलिंग मशीन को हम हिंदी में ड्रिलिंग मशीन कहते हैं। ये देखो बच्चों, व्हील लोडर। व्हील लोडर को हम हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। ये देखो बच्चों, मोबाइल क्रेनर। मोबाइल क्रेनर को हम हिंदी में मोबाइल क्रेन कहते हैं। ये देखो बच्चों, कंपैक्टर। कंपैक्टर को हम हिंदी में मिट्टी दबाने वाली मशीन